आज हम बनाने जा रहे हैं यमहा का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं RX-V457। ये पीस में प्रॉब्लम ये है कि ऑन होने के बाद इसके अंदर रिले की आवाज़ आनी चाहिए, वो नहीं आ रही है, ऐसा हमारे प्रिय मित्र का कहना है। और बात भी सही है, रिले की आवाज़ नहीं आ रही है। क्या दिक्कत है इसको हम देखेंगे, चलिए। इतना इसका कंडीशन साफ़ सुथरा है, ऐसा लग रहा है जैसे कि एकदम ब्रांड न्यू कंपनी से आया है। इस मॉडल का मैंने लास्ट टाइम बनाया था, तो और कुछ नहीं तो एटलीस्ट ये जो टॉप का सिस्टम कंट्रोल बोर्ड है, इसकी तो इतने सारे ट्रैक्स इसके ख़राब हो जाते हैं रस्ट पकड़ने की वजह से, लेकिन ये एकदम फ्रेश है। ऐसा लग रहा है जैसे नया, ब्रांड न्यू, अभी अभी। खैर, फ़िलहाल हम आते हैं अपने पॉइंट पर। हम जो है ये रिले यूनिट का बोर्ड जो है, इसको हम निकालेंगे और देखेंगे रिले पे सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। इसमें स्पीकर रिले ऑन नहीं हो रहा है, अदर कोई दूसरा फॉल्ट दिख तो नहीं रहा है मुझे। चलिए देखते हैं। रिले यूनिट के पीसीबी को हम निकालेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इसको पूरी तरीके से उलट पुलट कर रखा है और इसके ऊपर पहले से ड्राई सोल्डर मारा गया है, रीसोल्डर किया गया है। मैं भी करता हूँ ऐसा। इसके अंदर जो कुछ रेगुलेटर से रिलेटेड, पावर से रिलेटेड ट्रांजिस्टर होते हैं, वो अक्सर ड्राई हो जाते हैं। चलिए ठीक है, हम देखते हैं रिले की सप्लाई से संबंधित क्या है। यहाँ पर इस सेक्शन में एक ब्रिज डायोड है, आप देख सकते हैं। और ये ब्रिज डायोड के ऊपर पच्चीस वोल्ट है और ये 25 वोल्ट रिले को जाती है। तो यहाँ पर एक रिले है, रिले 124। सेकेंड रिले यहाँ पर है और एक रिले यहाँ पर है। ये जो है यहाँ पर कोई सप्लाई नहीं है, लेकिन यही ट्रैक को अगर हम ट्रेस करें, यहाँ पर है। इसको अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर एक जो है ना, ट्रैक ओपन है और इसका प्लेट जो है, ये देख रहे हैं, थोड़ा उठा हुआ है। यहाँ पे गड़बड़ है और यहाँ पर गड़बड़ होने का कारण है कि यहाँ से जो स्क्रू इसके बॉडी को लगती है, ज़रूरत से ज़्यादा प्रेशर दिया गया होगा या टाइट करने की कोशिश की गई होगी, जिसकी वजह से यहाँ से ये उखड़ गया है, टेढ़ा हो गया है। चलिए इसको हम ज्वाइंट करेंगे। मैंने जो है इसमें एक जम्फर मारा है, आप देख सकते हैं। यहाँ से भी जॉइंट किया जा सकता था, मैं कर सकता था, लेकिन उसमें दिक्कत ये होती कि अगर वापस से स्क्रू टाइट करूँ तो वो उखड़ने का चांस रह जाता है। अभी मैं इसको ऑन करूँगा।
आपने सुना रिले की आवाज़ आई, इसका मतलब है कि ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। इसको अभी हम फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर मधुर संगीत का आनंद लेंगे। सप्लाई भी चेक कर लेते हैं। 24 वोल्ट है। चलिए इसको फिट करते हैं अभी। तो मैं गवारा नहीं चाहता, तो ऑफ कोर्स मैं जानता हूँ कि ये क्रिंज वीडियोस है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि ये बैन हो। और से निकला आज अमरवादी पार्टी जो है वो पे जा चुकी है। देखो ये सब मैं तो बैन पे ही हूँ यार। आप पटांग सी वीडियो जिनका कोई सर पैर नहीं होता, और ब्रेक के उस पर वापस आके इससे जुड़े ऑल चैनल वर्किंग गुड है। अब हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण टिप्स की। टिप्स इसमें ये है कि रिले ऑन नहीं हो रहा था, क्योंकि मैंने ऊपर से ही देख लिया था कि रिले के पास जो डायोड लगते हैं ज़्यादातर उस पे सप्लाई आनी चाहिए, आती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं रिले के पास डायोड लगा हुआ है। तो इसका जो प्लस पॉइंट है, जैसे कि यहाँ पर ये सप्लाई नहीं आ रही थी, मिसिंग थी ये सप्लाई। तो सप्लाई ही मिसिंग थी, इस कारण मुझे नीचे के हिस्से को देखना पड़ा। अदरवाइज रिले नहीं ऑन होता है तो अपना जो ये स्ट्रिप है सिस्टम कंट्रोल से, रिले ऑन होने की भी एक सप्लाई रहती है। अगर वो सप्लाई नहीं आएगी, सिस्टम कंट्रोल नहीं देगा, तो भी ऑन नहीं होता है। यहाँ पर अगर गौर से देखेंगे तो जैसे कि यहाँ पर लिखा है सबवूफर रिले, मास्टर बी रिले और मास्टर ए रिले। यहाँ पे भी रिले ऑन होने की सप्लाई आनी चाहिए। ये सब सप्लाइयाँ थी उसमें। इसके बाद मैं वहाँ तक पहुँचा और फाइनली जो है अपना प्रॉब्लम सक्सेसफुली सॉल्व हो चुका है। डायग्राम के हिसाब से इसको अगर हम समझना चाहें तो ये है अपना रिले यूनिट। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल 5 रिले का इस्तेमाल किया गया है इसमें। और इसकी जो सप्लाई है ये 34 वोल्ट, ये 34 वोल्ट यहाँ से जो जाती है ऊपर, और ये सभी रीलों को एक कॉमन दिया गया है, पांचों रीलों को। ये जो थी ओपन थी ट्रैक्स, इसको यहाँ से एसी सप्लाई अलग से दिया गया है।
पावर ट्रांसफार्मर से अलग से ब्रिज बनाया गया है इसके लिए।